हेलो एवरीवन, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल तंजीन छोटी। और कैसे हो आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। और मैं आप लोगों से बोलना चाहती हूँ जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है, उनको दिल से बहुत बहुत धन्यवाद एंड थैंक यू सो मच। वीडियो को लाइक करने के लिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए थैंक यू सो मच। और आज हम बाहर घूमने जा रहे हैं। हम आपको बाहर का व्यू दिखाएंगे। हम जूरिक टूरपर्सविल जा रहे हैं घूमने ट्रेन से। मैं आपको बाहर का व्यू दिखाऊंगी ट्रेन से। अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट करना और लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए बाय बाय।